चिड़िया और उसके अंडे। एक पेड़ पर एक चिड़िया ने घोंसला बनाया और उसमें अपने अंडे रखे। वह रोज खाने की तलाश में उड़ती और शाम को लौट आती। एक दिन तेज आंधी आई और पेड़ गिर गया। जब चिड़िया लौटी, उसका घोंसला और अंडे नष्ट हो चुके थे। वह बहुत दुखी हुई, लेकिन फिर उसने पास के एक पेड़ पर नया घोंसला बनाना शुरू कर दिया। धीरे धीरे उसने फिर अंडे दिए और इस बार सुरक्षित स्थान चुना। शिक्षा: मुसीबतें आए तो हार मत मानो, नए सिरे से शुरुआत करो।